हेलो फ्रेंड्स, भारती किचन में आज आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ छोले, वो भी पंजाबी तरीके से। तो चलिए आइए देखते हैं हम इसकी रेसिपी से कैसे बनाना है और इसे किन किन चीज़ों की ज़रूरत है हमें इसके लिए। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बॉइल्ड छोले लिए हैं। इन्हें मैंने रात को 7 से 8 घंटे भिगा रखा था और इसमें 10 से 15 सीटी लगाई हुई है मैंने। यहाँ पे मैंने साबुत मसाले लिए हुए, दालचीनी टुकड़ा लिया हुआ है, तेज पत्ता, हरी इलायची, जीरा लिया हुआ है, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। यहाँ पे मैंने टमाटर का पेस्ट लिया हुआ है, यहाँ मैंने ऑनियन का पेस्ट लिया हुआ है, यहाँ पे मैंने नमक लिया हुआ है, 1 चम्मच मैंने देगी मिर्च लिया हुआ है, यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर लिया हुआ है, यहाँ पे मैंने 1 चम्मच गरम मसाला लिया है, 1 चम्मच हल्दी ली हुई है, गार्निश करने के लिए मैंने हरा धनिया लिया हुआ है, 1 चम्मच मैंने यहाँ पे मक्खन लिया हुआ है और तेल लिया है। तो चलिए आइए देखते से कैसे बनाना है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रख दी है फ्रेंड्स। कढ़ाई गरम हो चुकी है, इसमें मैं 2 स्पून तेल डाल लेती हूँ और 1 चम्मच में इसमें मक्खन डाल देती हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा है, मैं पंजाबी छोले बना रही हूँ, तो पंजाब में मक्खन तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। ऑप्शनल है, आप ना चाहे तो न डालें मक्खन, तेल में भी बना सकते हैं इसे आप। हल्का सा तेल को पहले गरम कर लेते हैं अच्छी तरीके से। फ्रेंड्स, तेल गरम हो चुका है। सबसे पहले इसमें जीरा डाल देते हैं। जीरा थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा, इसके बाद हम इसमें साबुत मसाले डाल लेंगे अपने। तेजपत्ता डाल लेते हैं, हरी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, इसे भी थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं ताकि अच्छा सा स्वाद आ जाए इसमें भी। फ्रेंड, जीरा भून चुका है, इसमें ऑनियन पेस्ट डाल देते हैं। इसे भी ब्राउन होने तक पका लेते हैं। फ्रेंड्स, प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। इसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं अच्छे से ताकि इसका भी स्वाद आ जाए। अदरक और लहसुन भी भून चुका है फ्रेंड्स। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड कर लेते हैं। अच्छी तरीके से हिला लेते हैं इसे। और एक एक करके अब मसाले ऐड कर लेंगे। सबसे पहले हल्दी ऐड कर लेते हैं, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, इसे हिला लेते हैं हम। नमक ऐड कर लेते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लेंगे और 1 से 2 मिनट के लिए इसे हम पकाने के लिए रख देते हैं ढककर, ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं और उनका स्वाद आ जाए। इसे ढककर पका लेते हैं 1 से 2 मिनट के लिए। फ्रेंड्स, आइए एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए, हमारे मसाले पक चुके हैं। मसालों ने चारों तरफ से तेल छोड़ लिया है, ये देखिए। हम इसमें अब छोले ऐड कर लेते हैं।
इसे हल्के से हिला लेते हैं। अब इसमें हम गरम मसाला ऐड कर लेते हैं फ्रेंड्स, और धीरे धीरे इसे भी मिक्स कर लेते हैं। अब इसे हम 3 से 4 मिनट के लिए ढककर पका लेते हैं। दोबारा से आइए फ्रेंड्स, एक बार फिर चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारे छोले पक चुके हैं। एक बार हिला लेते हैं अच्छी तरीके से। ये देखिए, अब मैं अपना इंडक्शन बंद कर देती हूँ। ये देखिए, अब मैं इसे एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, आप इसे चावल के साथ, भटूरे के साथ, चपाती के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगते हैं छोले। आइए इसे हरे धनिया से गार्निश कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ऑनियंस रिंग लिए हुए हैं। इस तरीके से इसे भी हम गार्निश कर लेते हैं। देखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए।